السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ أَمْ كُنْتُمْ شُهَدَاءَ إِذْ حَضَرَ يَعْقُوبَ الْمَوْتُ إِذْ قَالَ لِبَنِيهِ مَا تَعْبُدُونَ مِنْ بَعْدِي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. صدق الله العظيم. ہر طرح کی تعریف اور حمد و ثنا اللہ بزرگ و برتر کے لائق ہے، جس کا کوئی شریک، جس کا کوئی ساجی اور ہمسر نہیں، جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. بے شمار درود و سلام نازل ہوں نبی آخر الزماں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور آپ کے پیارے اہل بیت اور پیارے صحابہ پر. محترم حضرات، خطبے میں ایک آیت میں نے پڑھی ہے سورہ بقرہ کی، اس آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ کے ایک برگزیدہ پیغمبر حضرت یعقوب علیہ السلام، جب ان کا آخری وقت آیا اس دنیا میں، تو انہوں نے اپنے بچوں کو بلایا، اپنے اولاد کو بلایا، جس میں ایک حضرت یوسف علیہ السلام بھی تھے جو اللہ کے نبی تھے. اپنے تمام بیٹوں سے ایک سوال کیا حضرت یعقوب علیہ السلام نے، ما تعبدون من بعدی، کہ اے میرے بیٹو بتاؤ میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ تو سب نے یک زباں ہو کر کہا، نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحدا، کہ ابا جان ہم اسی معبود کی عبادت کریں گے جو آپ کا بھی معبود، آپ کے آباء و اجداد حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل، حضرت اسحاق علیہم السلام کا بھی معبود ہے، ہم اسی ایک معبود کی عبادت کریں گے اور اسی کے تابع اور فرما بردار بن کے رہیں گے. اللہ تبارک و تعالی نے حضرت یعقوب علیہ السلام کی زندگی کے تمام واقعات کو چھوڑ کر زندگی کے آخری لمحے میں جو یہ ایک واقعہ پیش آیا، اس کو بیان کیا. قرآن کریم میں اللہ جو بھی بیان کرتے ہیں واقعہ، اس کے پیچھے سبق ہوتا ہے، عبرت ہوتی ہے، پیغام ہوتا ہے. یہاں حضرت یعقوب علیہ السلام کی زندگی کے آخرے لمحے کا یہ واقعہ بیان کیا اللہ نے، کیا پیغام ہے؟ مفسرین لکھتے ہیں پیغام یہ ہے کہ وقت کے ایک بڑے پیغمبر، ہم سمجھ سکتے ہیں کہ جب وہ پیغمبر تھے، نبی تھے، تو انہوں نے اپنے گھر میں دینی ماحول بنانے میں کوئی کمی نہیں رکھی ہوگی. نبی ہیں، جس گھر میں جبرائیل علیہ السلام آتے ہیں وہ گھر کیا دینی نہیں رہا ہوگا؟
और फिर मज़ीद ये कि उनके जो बेटे हैं जिनको वो नसीहत कर रहे हैं आखिरी उम्र में, उसमें भी एक नबी हैं हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम। तो क्या ऐसा हम सोच सकते हैं कि एक वालिद एक ऐसे बेटों को नसीहत कर रहा होगा जो दुनियादार हो गए होंगे, बहक गए होंगे? ऐसा भी नहीं था बिल्कुल। अल्हम्दुलिल्लाह दीनदार थे और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे। तो एक ऐसा घराना जो सरापा नबुव्वत वाला घराना था, एक ऐसा घराना जो सरापा दीन वाला घराना था, एक ऐसा घराना जिसमें अल्लाह की इताअत और फरमा बरदारी रची हुई थी, बसी हुई थी, उसके बावजूद भी उस घर के ज़िम्मेदार का जब आखिरी वक्त आया तो अपने तमाम अहलो आयाल को बिठाकर उसने बड़े ज़िम्मेदाराना तरीक़े से पूछा, बताओ मेरे बाद किसकी इबादत करोगे, मेरे बाद किस तरीके पे चलोगे, क्या होगा तुम्हारा तर्ज़ ज़िंदगी, क्या रहेगा तुम्हारा तर्ज़ ज़िंदगी, ज़रा हमें बताओ। तो सब ने बयक ज़बां कहा था कि जिस डगर पे अब्बा जान आप हमें लगा के चल जा रहे हैं, जिस राह मुस्तकीम पे आप हमें गामजन करके जा रहे हैं, उससे न हम इधर जाएंगे न उधर, बल्कि सीधे उसी रास्ते पर इंशाअल्लाह गामजन रहेंगे। उन्होंने तसल्ली दी, उन्होंने पूरा हौसला दिया अपने अब्बा जान को कि आप हमारे ताल्लुक से बेफिक्र रहिए। वक्त के एक बड़े बरगुजीदा पैगंबर, वक्त के एक बड़े नबी जब अपने घराने की इतनी फिक्र कर रहे हैं, तो क्या एक आम वालिदैन को, एक आम घर के ज़िम्मेदार को ये ज़िम्मेदारी नहीं बनती है कि वह अपने अहलो आयाल की फ़िक्र करें? क्या उनकी ये ज़िम्मेदारी नहीं है कि वो इस बात की फ़िक्र करें कि मेरे बाद मेरे बच्चों के अकाइद कैसे रहेंगे, ईमान और तौहीद उनकी ज़िंदगी में कितना रहेगा और कैसा रहेगा? क्या इस बात की फ़िक्र की ज़रूरत नहीं है? यकीनन है, लाजिम है, बल्कि कहा जाए आज के दौर में फ़र्ज़ ऐन है तो गलत नहीं होगा। और सिर्फ ये हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम नहीं, बल्कि हम कुरान में अगर पढ़ें तो पता चलता है और भी अंबियाए किराम ने इस तरह की फ़िक्रें की हैं अपनी आल औलाद के ताल्लुक से कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरी आल मेरी औलाद मेरे जाने के बाद भटक जाए, बहक जाए और कल अल्लाह के हुजूर जब सामनी हो तो जवाबदह होना पड़े। क्योंकि सूरह तहरीम में अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, ईमान वालो अपने आप को भी बचाओ और अपने अहलो आयाल को भी बचाओ उस आग से, वकूदुहन्नासु वल हिजारा, कि जिसका ऐंधन यानी जिससे वो आग जलाई जा रही होगी वो ऐंधन खुद इंसान का जिस्म होगा और पत्थर होगा। जो आग इंसानी जिस्म से जल रही हो और पत्थरों से जलाई जा रही हो वो आग कितनी भयानक होगी हम अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने यह दोहरी ज़िम्मेदारी दी है कि हमें भी सीधे रास्ते पर चलना है और हमारी मातहती में जो हमारे आलो औलाद हैं उन्हें भी सीधे राह पर गामजन करके इस दुनिया से रुखसत होना है। ये दोनों ज़िम्मेदारी अल्लाह तबारक व तआला ने हर ज़िम्मेदार को, घर के हर बड़े फ़र्द को, हर वालिदैन को अता फरमाई है। लिहाजा हम इससे मफर नहीं हैं, हम इससे बच नहीं सकते, हर हाल में इस बात की फ़िक्र करना है। हम एक ऐसे दौर में जी रहे हैं कि जहां हर किस्म की फ़िक्रें होती हैं अल्हम्दुलिल्लाह, कि हमारे बाद हमारा बच्चा कौन सा कारोबार चला सकेगा, हमारे बाद हमारे बच्चे की ज़रिए आमदनी क्या होगी और कितना कमाएगा, हमारे बाद हमारा लगाया हुआ कारोबार कितना तरक्की करेगा, कितना चमकेगा, इस बात की फ़िक्र हर सुबह होती है, हर शाम होती है, इसमें कोई शक व शुबा नहीं है। लेकिन जरा हम अपने आप का इस वक्त मुहासबा करें कि क्या हम इस बात को भी सोचने को तैयार हैं कि हमारे बाद क्या हमारे बच्चे पांच वक्त के नमाजी रहेंगे, क्या हमारे बाद हमारे बच्चे इस हाल में रहेंगे कि वो मस्जिद में 10 मिनट पहले आकर कुरान करीम की तिलावत करके अपने मरहूम वालिदैन को बख्शें, क्या हमारे बाद हमारे औलाद की यह हालत होगी कि रात के अंधेरे में कभी उठ के दो आंसू अपने वालिदैन के लिए बहा दे, उनके लिए दुआए मगफिरत कर दे, क्या हमारे बाद हमारी आलो औलाद की या आयका या
आलम होगा कि एक दिन खास करके वो हमारी कब्र पे आएंगे और हाजिरी देंगे और याद करेंगे कि हमारे आबाओ अजदाद ने, हमारे बाप दादा ने कितने बड़े एहसानात किए, कैसा उन्होंने हमारे ईमान की फिक्र की, हमारे इस्लाम की फिक्र की, कैसा वो हमें एक मुसलमान बना के गए। ये तमाम चीज़ें याद करके और खूब उनके लिए दुआएं करें कब्र पे खड़े होकर, क्या हमें इस बात की फिक्र है? बल्कि आज का तो हाल ये है कि अल्लाह माफ़ करे कि बेशक वालिदैन का इंतकाल होता है, आंसुओं से आँखों से आंसू जारी होते हैं और होने भी चाहिए, लेकिन ये बहुत वक्ती हो के रह जाता है। इधर वालिदैन की तदफीन हुई, इधर दो तीन दिन ज़रा सा गम रहा, उसके बाद जब कारोबार में मसरूफ़ हुए, दुनिया में मसरूफ़ हुए, तो ऐसा कि फिर भूल ही गए कि कोई हमारा बाप भी था, कोई हमारी माँ भी थी, कि जिसकी वजह से आज हम इतने मजबूत हैं और इतने तंदुरुस्त हैं उनकी मेहनतों और उनकी दुआओं और उनकी अनथक कोशिशों की वजह से। औलाद को तो इतना वक्त भी नहीं रहता है कि कभी सोच सके अपने वालिदैन के बारे में। तो इसलिए जरूरत इस बात की है आज के दौर में वालिदैन कम से कम अपनी औलाद को इतना मुसलमान बना के जाएं कि वो अल्लाह के सामने आए, मांगे, अपने लिए भी मांगे और अपने अपने वालिदैन के लिए भी मांगे, अपने अहलो आयाल के लिए भी मांगे। और फी जमाना जिम्मेदारी और भी बढ़ जाती है कि इस वक्त हर घर के जिम्मेदार और हर वालिदैन को ये बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है कि अपने आलो औलाद की फ़िक्र करें। उसमें बच्चे भी हैं और बच्चियां भी हैं, लेकिन अब ये कहने की ज़रूरत पड़ रही है कि बच्चों के साथ साथ बच्चों से ज़्यादा बच्चियों पर नज़र रखने की ज़रूरत है। और ये बात इसलिए कही जा रही है, इशारे काफ़ी हैं अक्लमंद हजरात के लिए कि इस वक्त जो लोग मुस्लिम बच्चियों के ख़िलाफ़ मनसूबा बंदी करके अमली मैदान में उतरे हुए हैं, ये नहीं कह रहा हूँ कि मनसूबा बना रहे हैं, वो बना चुके हैं, अब मनसूबे के तहत मैदान में उतर के अमली काम अंजाम दे रहे हैं, यके बाद दीगरे उनका बयान आ रहा है कि हम लोग एक जंग में हैं। अगर हम अभी भी सिर्फ अपने कारोबार में रहेंगे, अगर हम अभी भी सिर्फ अपनी मसरूफियात में रहेंगे, हमसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं होगा। इतने वाज़े इशारे दे रहे हैं वो लोग कि हम लोग एक जंग में हैं, जैसे जंग के मैदान में एक सिपाही सरगर्म अमल रहता है, हर आन उसका निशाना और उसकी मंजिल दुश्मन होता है कि कोई मौका पाए और जो है उस पर हमला करें। बिल्कुल इसी तरीके से मैदान जंग में वो लोग अपने आप को बता रहे हैं और हमारा हाल यह है कि हम बिल्कुल बेफिक्र और गाफिल होकर जिंदगी गुजार रहे हैं। एक बड़ा तबका उनका इस काम के लिए मैदान में उतार दिया गया कि मुस्लिम बच्चियों को टारगेट बनाओ, निशाना बनाओ। और मैं यह भी नहीं कह रहा हूं कि अब वो निशाना बनाने वाले हैं, निशाना बना रहे हैं। और यह भी बात नहीं कही जा रही है कि पहले मुस्लिम बच्चियां अपने घरों से फरार होती थी मुस्लिम लड़कों के साथ, वो पहले की बातें थी, अब मुस्लिम लड़कियां घरों से फरार हो रही हैं गैर मुस्लिम लड़कों के साथ। और यह वाकया किसी एक दो शहर का नहीं है, पूरा सर्वे है हिंदुस्तान का, कोई शहर बल्कि अगर कहा जाए कि कोई जिला बाकी नहीं है तो गलत नहीं होगा। बहुत बड़ी पूछ होने वाली है, हमारा गरेबान पकड़ा जाएगा अल्लाह के दरबार में कि ये दीन तुम तक ऐसे ही नहीं पहुंचा था, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर आज तक, चाहे वो उहद बदर और जो है करबला की कुर्बानियां हो, या इस सरजमीन पर ख्वाजा अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह, या इस तरह के दीगर बुजुर्गान दीन की कुर्बानियाँ हों, ये सब गरेबान पकड़ेंगे हमारा। इसके लिए हमने मेहनत की थी, इसके लिए हमने ये दीन के लिए इतनी कुर्बानियाँ दी थी, हमने हमारी तड़प ये थी कि तुम मुसलमान जियो, मुसलमान मरो और हमारे साथ जन्नत में चलो, लेकिन तुमने एक ऐसी जिंदगी गुजार ली, सिर्फ अपने कारोबार की फिक्र में रह गए, सिर्फ अपनी दुनियादारी की फिक्र में रह गए, सिर्फ अपने पैसे कमाने, खाने, खिलाने, पहनने, पहनाने की फिक्र में रह गए। कभी तुमने यह ना सोचा कि इतनी बड़ी मेहनत जो हुई है दीन के नाम पर, आज उस पर डाके डाले जा रहे हैं, आज चोर दरवाजों से हमले हो रहे हैं उस पर और हमें कोई उसकी फिक्र नहीं, और हम खामोश गाफिल बैठे हुए हैं। कोई शहर महफूज नहीं है। इस शहर के अंदर गुज़िश्ता चंद दिनों में ऐसे वाकयात पेश आए हैं जिसे बड़ी
आर और शर्म की वजह से उर्दू अखबारात ने दबा दिया, उसे अपनी शह सुर्खी नहीं बनाया। अगर कहीं खबर आई तो बहुत मामूली तरीके से, लेकिन बड़ी पढ़ी लिखी मुस्लिम लड़कियां बड़े आला घराने की बहुत खामोशी के साथ गैर मुस्लिमों के साथ राह फरार इख्तियार कर गई हैं और वहां जाकर साफ बयान दे रही हैं, यह हमने अपनी मर्जी से अपनी खुशी से किया। वालिदैन मुंह खोल के देख रहे हैं कि हमने सोचा भी नहीं था। क्यों नहीं सोचा था जब कुरान ने फरमाया था सोचो, या अय्युहल्लज़ीना आमनु क़ू अन्फुसकुम वअहलीकुम नारा, अपने आप को बचाओ अपने घर वालों को बचाओ। ये सोचने की ही तो तालीम दी थी अल्लाह ताला ने। क्यों नहीं सोचा था कि जब बात निकली तो फिर यहाँ तक पहुँच गई कि वालिदैन ये कहने पे मजबूर हो रहे कि हमारे ज़हनो गुमान में भी नहीं था कि हमारी बच्ची ये काम करेगी और ऐसी हरकत करेगी। हर दिन की ये खबरें हैं, बल्कि अगर देखा जाए तो बड़े एहतियात के साथ जो आदाद व शुमार आए, एहतियात के साथ, वरना बग़ैर एहतियात के यूं ही जो एक सर्वे हुआ है उसमें तो तादाद लाखों तक पहुंच रही है मुस्लिम लड़कियों के मुर्तद होने की, लेकिन अल्लाह ना करे कि उतनी हो। बड़े एहतियात के साथ, बहुत छांट बटार के साथ जो आदाद व शुमार आए हैं उसमें 40,000 की तादाद आ रही है कि इन दिनों यानी साल के डेढ़ साल के अंदर या 6 महीने के अंदर 40,000 मुस्लिम लड़कियां मुर्तद हो गई हैं सरजमीन हिंदुस्तान में। और हम इस बात से बेफिक्र हुए बैठे हैं कि बस हमें खाना मिल रहा है हम खा रहे हैं, हमें पहनावा मिल रहा है हम पहन रहे हैं, अभी हमारे घर में हमारे घर तो महफूज हैं। इस गलत फहमी में न रहें। जब इर्तिदाद का सैलाब आता है तो फिर हो सकता है कि इतना जल्दी ना आए, और अल्लाह करे कि ना आए, लेकिन हम जब स्पेन की तारीख पढ़ते हैं, दुनिया के और मुल्कों की तारीख पढ़ते हैं, तो पता चलता है जब यह सैलाब आता है तो फिर किसी घर को खाली नहीं छोड़ता। इसीलिए हम ये ना समझें, क्योंकि जिनके घरों की लड़कियां मुर्तद हो गईं आज वो रोते हुए कह रहे हैं कि हमने सोचा ही ना था, बल्कि हम तो ये सोचे थे हमारा घराना बड़ा महफूज है। कहीं ऐसा ना हो कि आज हम ये सोच रहे हों कि हमारा घराना महफूज है और हम गाफिल बैठे रहें, हम कोई एहतियात ना करें, हम चौकन्ना ना रहें, हम खामोश बैठे रहें, हमारे जाने के बाद कहीं शैतान इस घर पर भी हमलावर ना हो जाए, ऐसा हो सकता है। इसीलिए ज़रूरत इस बात की है ज़हनो दिमाग के बार से बेदार रहें। सबसे पहले चीज हमारे लिए जो जिम्मेदारी बनती है वो ये, हम ये देखें कि वो चोर दरवाजे कौन से हैं जहां से काफिर हमारी मुस्लिम लड़कियों पे हमलावर हो रहे हैं, वो कौन से गलत रास्ते हैं जिन रास्तों से वो आ रहे हैं, ताकि हम उन रास्तों पर होशियार रहें, चौकन्ना रहें, बेदार रहें। ये हमने नहीं, ये सर्वे करने वाले खुद बता रहे हैं, इनको बड़ा आसान चोर रास्ता मिला है मखलूत तालीम गाहें, जिन इदारों में, जिन यूनिवर्सिटियों में, जिन कॉलेजों में मखलूत निज़ाम है, लड़के और लड़कियों का एक साथ मिलकर बैठने का, पढ़ने का, एक साथ रहने का, मिलजुल कर घूमने फिरने का, उठने बैठने का पूरा मखलूत निज़ाम है, यहाँ पर बहुत आसानी से वो अपना काम कर रहे हैं, बहुत आसानी से। बल्कि अगर ये बात जब कही जाती है तो फिर ये सवाल होता है कि क्या मुस्लिम लड़कियों को पढ़ाया न जाए, फौरन ये सवाल उठाया जाता है। यकीन जानिए, औरतों को पढ़ाने की तालीम का नारा सबसे पहले इस्लाम ने लगाया था। ये जितने आज़ादी निस्वा के नारे लगाने वाले हैं सब ढोंग हैं, ये सब झूठे हैं। पूरी तारीख उठाकर देखें, यूरोप में अंधेरा था, तालीम नाम की कोई चीज़ नहीं थी और औरत को इतना मनहूस समझा जाता था। सबसे पहले हमारे और आपके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आवाज़ बुलंद की, जितना हक पढ़ने का एक मर्द एक लड़के को है उतना लड़की को भी है। बेशक जो मजहब ये नारा लगा सकता है, क्या वो लड़कियों को रोकेगा तालीम हासिल करने से? क्या उनकी राह में रुकावट बनेगा? हरगिज नहीं। हाँ, इस्लाम ये ज़रूर कहता है कि तालीम हासिल करना है, ईमान और इस्लाम का सौदा नहीं करना है। ईमान और इस्लाम का सौदा अगर हो रहा हो तो फिर ऐसी तालीम से कोई फ़ायदा नहीं है। इस वक्त कल्चर ये बना दिया गया तालीम मखलूत तालीम गाहों के अंदर कि वहां अगर लड़कियां हैं तो उनके नामहरमों से रवाबित हों, नामहरमों से उनके दोस्ताना ताल्लुकात हों, और ये माहौल कुछ इस तरह बना दिया गया कि अगर कोई मुस्लिम लड़की, ईमानदार लड़की, अगर अपने आप को नामहरमों से दूर रखती है, अगर अपने आप को अपना पूरा वक्त पढ़ने लिखने की मसरूफियत में खर्च करती है, नामहरमों से उसके कोई ताल्लुकात नहीं होते, उसको ताने दिए जाते हैं, उसे
पुरानी ख्याल और पुरानी सोच की लड़की कहा जाता है। नतीजा यहां तक आ जाता है कि या तो वो गैर महरमों से मिलना जुलना शुरू करे या तालीम छोड़ के अपने घर चली जाए। इतना बुरा माहौल बना के रख दिया जाता है, जिसका नतीजा यह है कि इस वक्त एकदम आम सी बात है बिल्कुल, ना महरमों से ताल्लुकात, ना महरमों के साथ उठना बैठना, उनके साथ घूमना फिरना, शहर की तफरी गाहों में जाना बिल्कुल आम सी बात है। और इसमें एक बड़ी तादाद गैर मुस्लिम नौजवानों की है जो मंसूबाबंद तरीके से मैदान में उतारे गए हैं। नतीजा यह होता है कि कुछ दिनों के बाद जब वो तालीम हासिल करके आती हैं तो अल्लामा इकबाल ने कहा था कि ये तो सोचा था कि लाएगी फरागत तालीम, ये ना मालूम था चला आएगा इल्हाद भी साथ। यानी हमने ये तो सोचा था कि बच्चियां और बच्चे पढ़ लेंगे, बड़े मकाम पर चले जाएंगे, बड़ी तरक्की होगी, कौम बहुत आगे बढ़ेगी, ये ज़रूर हमने सोचा था। लेकिन ये नहीं सोचा था कि पढ़ के आएंगे तो इर्तिदाद को साथ ले आएंगे, पढ़ के आएंगे तो कुफ्र को साथ ले के आएंगे, पढ़ के आएंगे तो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे शुकूक शुबहात बसा के लेके आएंगे जहनो दिमाग में, ये हमने नहीं सोचा था। उस वक्त इकबाल ने कहा था, आज वो हाल हो रहा है कि आज मुस्लिम लड़कियां गैर मुस्लिम लड़कों के साथ शादियां रचा कर राहे फरार इख्तियार कर रही हैं। और उसके बाद जो उन मुस्लिम लड़कियों का अंजाम हो रहा है वो अल्लाह की पनाह, ये ऐसा जुल्म और ऐसी बर्बरियत, क्योंकि मंसूबा बंद तरीके से उन्हें मैदान में उतारा गया था उन नौजवानों को, उनके दिल में कोई रहम कोई तड़प नाम की कोई चीज नहीं होती उन लड़कियों के बारे में। लिहाजा कुछ दिनों के बाद नतीजा ये आता है, उनकी लाशें बरामद होती हैं, कभी वो खुदकुशी करके वो रस्सियों में लटकी हुई नजर आती हैं, अलगर्ज बे इंतहा मजालिम की एक कर्बनाक दास्तान होती है, और कोई नहीं होता उनकी आवाज को सुनने वाला, उनका साथ देने वाला, क्योंकि अज खुद वो अपने आप को मुस्लिम समाज से दूर कर चुकी होती हैं। एक तो ये कि इतनी दर्दनाक मौत आई, और दूसरा ये कि कुफ्र पर मौत आई, इर्तिदाद पर, दुनिया भी गई और आखिरत भी गई। इसलिए ज़रूरत इस बात की है कि जो बच्चियां तालीम गाहों में तालीम हासिल कर रही हैं बेशक तालीम हासिल करें, इस्लाम उनकी राह में रुकावट नहीं है, लेकिन वो तालीम तालीम रहे, वो तालीम जहर न बने, वो तालीम दुनिया और आखिरत की बर्बादी का सबब न बने। इसलिए ऐसे घरानों के जिम्मेदार की ये जिम्मेदारी है कि पूरा चौकन्ना रहें, मुकम्मल तौर पर नज़र रखें अपने बच्चियों की सुबह शाम पर और उनके आने जाने पर। ऐसा नहीं है कि बच्चियों पे शक किया जा रहा है, हरगिज़ नहीं, बल्कि उनके खिलाफ जो लोग मैदान में उतरे हैं उन पर नजर रखने की जरूरत है कि वो कहीं अपना जाल न डाल दें इधर और मुस्लिम लड़कियों का गलत तरीके से शिकार न कर दें। इसके लिए ये नजर रखनी बेहद जरूरी है मुस्लिम लड़कियों पर, खास तौर से जिम्मेदारान की। और दूसरा रास्ता जो है, जो चोर रास्ता है, जिस रास्ते से गैर मुस्लिम मुस्लिम लड़कियों तक रसाई हासिल कर रहे हैं, वो ये छोटा सा मोबाइल ये बला है कि जो मुस्लिम लड़कियों के हाथों में थमा दी गई। बेशक इसका इस्तेमाल भी एक बड़े जरूरी दर्जे में है, खास तौर से तालीम के मैदान में, कि उसके बगैर आज तालीम का मुकम्मल होना मुमकिन नजर नहीं आता। लेकिन बड़े जिम्मेदारान घर के पूरी नजर रखें कि वहां सिर्फ मोबाइल से तालीम हो रही हो, सिर्फ जरूरत का काम हो रहा हो, बेजरूरत कोई उसमें तसरुफ ना हो रहा हो मोबाइल के अंदर, गैरों से कोई ताल्लुकात और रवाबित ना कायम हो रहे हो। क्योंकि सर्वे के मुताबिक बात यह आई कि बहुत सारे गैर मुस्लिमों से रवाबित इस मोबाइल के जरिए हुए। पहले उसने अपने आप को मुसलमान जाहिर किया, लेकिन जब उसने मुकम्मल तौर पे अपने जाल में उसे फंसा लिया, उसके बाद उसने अपना गैर मुस्लिम होना जाहिर करके उसे फरार हो गया लेकर, और फिर वहां जाकर इर्तिदाद मुर्तद बनाया, और मुर्तद बनाने के बाद गैर मुस्लिम तरीके से उसके शादियां रचाई गईं, और फिर वहां से वो जिंदगी गुजारे। और क्या जिंदगी गुजारे, कुछ दिनों के बाद फिर लड़की की कहीं पड़ी हुई लाश नजर आई। ये अक्सर वाकया हो रहा है, अक्सर सुनने में आ रहा है, ये तो ये मोबाइल के जरिए हो रहा है। तो जरूरत इस बात की है कि मोबाइल पर नजर रखें। वो मुस्लिम लड़कियां जो या तो मोबाइल इस्तेमाल ही नहीं करती, या अगर करती हैं तो बहुत जरूरत के दर्जे में, माँ बाप के हिसार में रहती हैं,
और भाई बहनों के हिसार में घर में रहती हैं, उनका कहीं आना और जाना नहीं है। यकीन जानिए, इन गैर मुस्लिमों की मजाल नहीं है कि वह ऐसे मुस्लिम लड़कियों तक पहुंचे और उन्हें अपना शिकार बनाए। यह हो नहीं सकता। यह शिकार उन्हीं मुस्लिम लड़कियों को बना रहे हैं जो अपने घरों से आजादाना निकल रही हैं तालीम के नाम पर, और उन पर कोई नजर नहीं है जिम्मेदारों की, और वो हर एक से ताल्लुकात कायम किए हुए हैं, रवाबित में है वो, और मोबाइल का आजादाना इस्तेमाल है। ऐसी ही लड़कियां गैर मुस्लिमों की नजर हो रही हैं। इसलिए जरूरत इस बात की है कि अपने मुस्लिम लड़कियों पर हम जहां तक हो सके नजर रखें। तालीम हासिल कर चुकी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो उन्हें घर की चार दीवारी तक महदूद रखें, यह कैद नहीं है। खुद बड़े बड़े गैर मुस्लिमों ने एतराफ किया है कि मुस्लिम औरतों के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह यह नेमत है उनके लिए कि वो घर में होती हैं तो वो बड़ों के हिसार में होती हैं। जैसे एक किला हिसार में होता है, दुश्मनों से महफूज होता है, उस तरह ये दुश्मनों से हवस भरी नजर रखने वाले शैतानों से अल्हम्दुलिल्लाह महफूज होती हैं। और जब ये शादियां करती हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह ये अपने शौहर के हिसार में होती हैं। ये नेमत है जो आजादी और आजादी के नारे लगा रहे हैं और अपनी औरतों को आजादाना घरों के बाहर छोड़ रहे हैं, ये वो हैं जो हिसार और पनाह से बाहर आ गई और दुश्मनों के हाथों का ये शिकार बन रही हैं। लिहाजा जरूरत इस बात की है इस वक्त कि हम लोग इसको समझें, इस मसले की संगीनी को समझें। ईमान और तौहीद ही सबसे बड़ी दौलत है। ये सही सलामत अगर रही तो आखिरत में कामयाबी ही कामयाबी है। ईमान और तौहीद अगर न रही हमारे पास, ये दौलत न रही, अल्लाह न करे, तो फिर कुछ भी हमने लिया होगा दुनिया में, कुछ भी हासिल किया होगा, आखिरत में नाकामी से कोई नहीं रोक सकता। हम अपने आने वाली नस्लों के ईमान और तौहीद की फिक्र करें और मुस्लिम बच्चियों के बिलखसूस ईमान और इस्लाम की फिक्र करें। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है, अल्लाह तबारक तआला हम तमाम को अपने ईमान और अपने इस्लाम पर कायम रहने और इसी पर मरने की तौफीक अता फरमाए, अपने घरों में दीनी माहौल बनाने की तौफीक अता फरमाए, हर तरह की बेदीनी और फितनों से हम सब की हिफाजत फरमाए। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।